Husqvarna की Swat Pillion 250 and you can see we have put an aftermarket Akrapovic exhaust in this and ये जो exhaust है this is not the original exhaust, this is aftermarket जो first copy type के आते हैं वैसे हैं. I would not recommend you to put this exhaust in your bike, but अपने कृतार्थ भाई को बहुत ज़्यादा जोश था तो उनने लिया और लगा दिया. तो उनने अभी बेल्ट पाइप भी चेंज किया है एंड उसके साथ साथ डायरेक्टली पूरा सोल्डर किया हुआ है. तो आप देख सकते हैं थोड़ा सा यहाँ पे आपको कंजेस्टेड दिखेगा, दैट इज़ नॉट लुकिंग वेरी गुड. बट एक बार मैं आपको जस्ट साउंड सुना देता हूँ. दिस साउंड्स वेरी गुड विदाउट डीबी किलर है. डीबी किलर नहीं है ना, विदाउट डीबी किलर है. तो ओवर टू हिम टॉकिंग अबाउट कैसे लगा है, कितना कॉस्ट आया एंड कहाँ से परचेज किया. ओके सो ये जो है ये मैंने बिबेवाड़ी से परचेज़ किया था तो 2500 रुपीज़ और इसका जो टोटल मेरे को फिटिंग का खर्चा आया वो 1200 रुपीज़ आया. आप जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसका पूरा बेंड पाइप चेंज किया हुआ है. तो जब कभी मुझे स्टॉक एग्जॉस्ट लगाना है गाड़ी में तो मेरे को कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगा. मेरा जो स्टॉक एग्जॉस्ट है जिसके साथ वो बेंड पाइप वेल्डेड था वो वैसा ही है. सो अभी तो मुझे कुछ प्रॉब्लम नहीं आया. अभी इसका फंक्शन जो है ये फंक्शन अभी तक तो बहुत अच्छा कर रहा है. मैंने माइलेज का देखा नहीं है कि माइलेज में कुछ फ़र्क पड़ा है नहीं पड़ा है. तो अभी वो मैं देखूंगा, आविष्कार को बताऊंगा. वैसे आविष्कार आपको अपडेट कर देगा. और दूसरा चीज़ जो है इसका आवाज़ बहुत अच्छा हो गया है और इसका जो पावर है तो गाड़ी का पावर थोड़ा बेटर हो गया ऐसे मुझे लगता है. तो मुझे तो अभी तक कुछ प्रॉब्लम नहीं आया. अभी इसके आगे क्या रिजल्ट्स रहेंगे क्या नहीं रहेगा. एंड द मेन क्वेश्चन, डज दिस वॉइड योर वारंटी, इंजन वारंटी? नहीं, मैंने जब वो रिटेलर को पूछा तो उसने तो मेरे को ये 100% बता दिया है कि मेरा वारंटी वगैरह को इशू नहीं होगा क्योंकि मैंने कहीं पे भी पाइप वगैरह कट नहीं किया है. तो बेसिकली मुझे ये निकाल के मैं वो दूसरा लगा सकता हूँ. सो लेट्स सी कि अभी आगे क्या होता है. बट एक चीज़ मैं ऐड करना चाहूँगा, अगर आप ऐसे गाड़ी को सर्विस सेंटर ले जाएंगे सो दिस विल डेफिनेटली वॉइड योर वारंटी. तो अगर जैसे आपने ये लगाया है सो व्हाट वी आर गोना डू इज़ जब भी सर्विस सेंटर जाएगा ये अगर कुछ इशू है तो ही इज़ गोना चेंज द एग्जॉस्ट. स्टॉक एग्जॉस्ट वापस लगाने वाला है कि नहीं. तो उससे क्या कंपनियों को ही पता नहीं लगना चाहिए कि यू हैव डन एनी चेंजेस इन द बाइक और द इंजन. तो चेंजेस किए हैं तो कंपनी को वॉइड कर देती है डायरेक्टली. दे डोंट थिंक अबाउट क्या किया है कितना नहीं. एंड दैट टू डिपेंड्स ऑन योर पर्टिकुलर एरिया के कैसा लोग हैं, कैसा सर्विस देते हैं एंड उनका मैनेजमेंट कैसा है उसके ऊपर प्रॉपरली डिपेंड करता है. बट ये चीज़ ऐसी है जो अगर आपको ज़्यादा टेंशन नहीं है भाई कि आपको ऐसा लगे कि यार माइलेज कम, तो डेफिनेटली माइलेज कम हुआ होगा. हमने कैलकुलेट नहीं किया बट आई विल लेट यू नो इन द फ्यूचर वीडियोस रिगार्डिंग दिस. एंड ओवरऑल परफॉर्मेंस कितना इंप्रूव लग रहा है तेरे को? परफॉर्मेंस काफ़ी इम्प्रूव लग रहा है. अभी जो बाइक का एक एग्रेसिवनेस था वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और मुझे लगता है कि अभी थोड़ा ज़्यादा अच्छा पिकअप ले रही है. मुझे वो स्पेसिफिक टर्म्स मालूम नहीं बट मुझे मेरे हिसाब से मेरे को एकदम अच्छा लग रहा है. सो ओवरऑल ये एग्जॉस्ट आप देख सकते हैं. सो प्राइस कितना बोला था? प्राइस 2500 को मेरे को एग्जॉस्ट पड़ा और 1200 रुपीज़ मेरे को फिटिंग चार्ज लगा जिसमें वेल्डिंग वगैरह सब कुछ था. ओके तो टोटल कितना पड़ा? टोटल अभी मैं मैच करता नहीं हूँ तो आप देख लो. सो नीचे कमेंट कर दो कितना लगता है. कितना 2500 का एग्जॉस्ट और 1200 फिटिंग. तो 3700. हाँ तो 3700 में कमेंट कर दो कि इसके मैच पे भी मुझे भरोसा नहीं है तो लेट अस नो. एंड ये वीडियो से रिलेटेड आपको कोई भी क्वेश्चंस है तो मेरे को इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं या यूट्यूब पे नीचे कमेंट डाउन भी कर दीजिए. आई वुड लव टू हेल्प यू आउट. भाई से ही पूछ लेंगे उनका क्या एक्सपीरियंस रहा. माइलेज का एक ऐसा चीज़ है जो मत पूछेगा बिकॉज डेफिनेटली माइलेज हैम्पर होता ही है इफ़ यू चेंज योर एग्जॉस्ट. आवाज़ के लिए होता है एंड फन के लिए होता है. अगर लॉन्ग टर्म अगर आप गाड़ी रखने वाले हैं मोर देन 5-6 ईयर्स तो आई वुड सजेस्ट यू नॉट टू गो एंड चेंज योर स्टॉक एग्जॉस्ट बिकॉज स्टॉक एग्जॉस्ट इज़ द बेस्ट एनी डे. एंड ओवरऑल यही था इस वीडियो के लिए. अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए. बाकी का फ्यूचर वीडियोज़ के लिए सबको सब्सक्राइब कर लीजिए. विल सी इन द नेक्स्ट व्लॉग. बाय.